हाय मॉमीज एंड डैडीज़, वेलकम बैक टू मॉमकॉम इंडिया। इस वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों की खांसी को कैसे ट्रीट करें उसके बारे में। बहुत ही ज़रूरी वीडियो है ये क्योंकि खांसी की प्रॉब्लम बच्चों को काफ़ी होती है बहुत सारी रीजंस की वजह से। तो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि मेरे एक्सपीरियंस पे मेरे बेबी के साथ क्या ऐसी होम रेमेडीज़ हैं जिन्होंने काफ़ी मदद करी, और अगर होम रेमेडीज़ काम ना आए तो कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को हिट करें रेगुलर अपडेट्स के लिए। वेलकम टू मॉमकॉम इंडिया। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक बटन को ज़रूर हिट करना। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी इस बारे में कि खांसी होती क्यों है। तो बच्चों में खांसी नॉर्मली होती है किसी न किसी वायरस की वजह से, जैसे बच्चे को सर्दी हो गई या फिर हवा में जो फ्लू फैला हुआ है उसकी वजह से, बच्चा किसी के ऐसे कांटेक्ट में आया जिसको ऑलरेडी इन्फेक्शन है और बच्चे ने भी वो इन्फेक्शन पकड़ लिया, या फिर कुछ बच्चे होते हैं जो एलर्जिक होते हैं, जैसे अगर स्मोक है उनके आसपास तो उसकी वजह से उन्हें एलर्जी होती है जो खांसी के फॉर्म में बॉडी बाहर निकालती है। पॉल्यूशन की वजह से बच्चों को खांसी होती है, और बहुत ही कम, बहुत रेयर केसेस में बच्चों की जो खांसी होती है वो किसी बड़ी प्रॉब्लम की वजह से होती है, जैसे अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, न्यूमोनिया, उन सब वजहों से होती है। तो मैं इस बारे में इसलिए बात कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि हम खांसी को डिफरेंट रेमेडीज़ ट्राई करके ट्रीट करें, बट उससे भी ज़्यादा ये ज़रूरी है कि खांसी जिस वजह से हो रही है हम उस वजह को भी सॉल्व करें। नहीं तो क्या होगा कि आप खांसी को दबा दोगे बट वो जो प्रॉब्लम है जिस वजह से बच्चे को बार बार खांसी हो रही है वो वहीं की वहीं रह जाएगी, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम बारी बारी आती रहेगी। तो अगर बच्चे को कोल्ड की वजह से हो रहा है तो इंश्योर करो कि खांसी के साथ साथ आप कोल्ड को भी ठीक कर रहे हो। अगर फ्लू की वजह से है तो इंश्योर करो बच्चे की बॉडी से पूरा जो फ्लू है वो भी निकल चुका है। स्मोक की वजह से है तो इंश्योर करो कि बच्चा ऐसे किसी एरिया में ना आए या ऐसे किसी के कांटेक्ट में ना आए जो स्मोक करता है। पोल्यूशन की वजह से है तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो बेसिकली आपको रूट कॉज जो है प्रॉब्लम का उसको भी सॉल्व करना है, और साथ साथ जो खांसी की प्रॉब्लम है उसको भी ठीक करना है, क्योंकि खांसी जो है वैसे मैं आपको बताऊं कि एक अच्छी चीज़ है। नॉर्मल इन्फेक्शन के केस में खांसी होना एक अच्छी बात है, क्योंकि खांसी बॉडी का एक नेचुरल तरीका है जो भी आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक में चीज़ अटक रही होती है उसको बाहर निकालने का और ब्रीदिंग को ईजी करने का। दूसरी बात आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि जो छोटे बच्चे होते हैं, स्पेशली बेबीज़ या टॉडलर्स लगा लीजिए, जो अपने आप जो बलगम अटक रही होती है उनके गले में जिसको बाहर नहीं निकाल पाते हैं नोज़ ब्लो करके या फेंक के, तो उनके केस में अच्छा है कि वो खांसी करें, क्योंकि खांसी करने से या तो वो बलगम जो है उनके पेट में चली जाएगी या फिर वो वॉमिटिंग या किसी फॉर्म में बाहर आ जाएगी। पेट में जाएगी तो पॉटी की तरह से बाहर आ जाएगी, और वॉमिटिंग होगी तो मुंह से बाहर आ जाएगी, बट किसी ना किसी तरह से वो बलगम उनकी बॉडी से निकलेगी, जो पूरा का पूरा इन्फेक्शन है वो उनकी बॉडी से निकल जाएगा। तो डरने की बात नहीं है, बट येस, अगर आपके बच्चे को खांसी के साथ साथ बुखार है तो आपको डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। अगर खांसी 7 दिन तक नहीं ठीक हो रही है, आप अपनी सारी रेमेडीज़ कर चुके हैं, तो भी आपको डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। और अगर बच्चे को खांसी होने के साथ साथ ब्रीदिंग प्रॉब्लम शुरू हो गई है, बच्चा सांस नहीं ले पा रहा है, तो डेफिनेटली आपको डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। अब आइए बात करते हैं उन होम रेमेडीज़ के बारे में जो मुझे बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल लगी ओवर द लास्ट फ्यू मंथ्स, और काफ़ी मदद मिली। इनमें से डिफरेंट रेमेडीज़ डिफरेंट बच्चों के ऊपर अप्लाई होती हैं, तो आपके बच्चे को जो सूट करे आप वो फॉलो कर सकते हैं और होपफुली आपको भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। पहली रेमेडी है प्लेंटी ऑफ लिक्विड्स। तो खांसी के टाइम पे जब आप बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड देते हो तो क्या होता है कि उसके गले को, जो ऑलरेडी एक इरिटेटेड गला है, उसको काफ़ी आराम मिलता है, थोड़ा मॉइस्चर भी मिलता है। अगर उसका गला सूख रहा है तो उसको मॉइस्चर मिलेगा और बच्चे को काफ़ी रिलैक्स्ड फील होगा। नॉर्मली जब बच्चे को बहुत खांसी हो रही होती है तो वो खाना वगैरह भी नहीं खा पाता, क्योंकि उसके गले में या तो दर्द हो रही होती है या इरिटेशन हो रही होती है। तो ऐसे टाइम में लिक्विड्स देना बच्चे को ज़्यादा हेल्पफुल होगा। अगर आप बच्चे को अभी भी ब्रेस्ट मिल्क दे रहे हो तो उससे अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क में एंटीबॉडीज़ होती हैं जो जाके बॉडी के इन्फेक्शन को फाइट करती हैं और नेचुरली उसे क्योर कर सकती हैं। अगर नहीं तो आप उसको दूध दे सकते हो। दूध में हल्की सी, अगर आपका बच्चा 6 महीने से ऊपर है तो बिल्कुल चुटकी भर हल्दी मिला के दे सकते हो। हल्दी वाला दूध बहुत ही अच्छा होता है बॉडी से कोई भी इन्फेक्शन निकालने के लिए। आप जितना हो सके उसे सूप दो। चिकन सूप बहुत ही अच्छी रेमेडी है इस पूरी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। अगर आप वेजिटेरियन हो तो आप वेजिटेबल सूप दे सकते हो, उसमें आप लहसुन ऐड कर दो। लहसुन जो है वो बहुत मदद करता है।
इसके अलावा गुनगुना पानी थोड़ा थोड़ा सिप उसे पूरा दिन देते रहो, उससे भी उसको बहुत मदद मिलेगी। तुलसी का काढ़ा बना के आप दे सकते हो, वो भी बहुत अच्छा तरीका है बच्चे के गले को थोड़ा सा मॉइस्ट रखने का और इरिटेशन को कम रखने का। दूसरा मेरा टिप है स्टीम दो। दिन में 2 से 3 बार आप बच्चे को स्टीम दे सकते हो। स्टीम देने के लिए जो स्टीमर्स आते हैं मार्केट से, आप वो लेके रूम को बंद करके स्टीमर चला सकते हो। अगर आप स्टीमर नहीं ले सकते तो आप अपने बाथरूम में जाओ और एकदम गर्म पानी का शावर जो है या नलका चला दो और उससे जो स्टीम बनेगी, और जब आप बाथरूम को बंद करोगे तो उस स्टीम से बच्चे का जो नाक है वो भी खुलता है और जो बच्चे का गला है वो भी काफ़ी अच्छे से मॉइस्चराइज हो जाता है। जितना भी बलगम उसके गले में बन रहा होता है या अटक रहा होता है वो पूरा का पूरा नीचे पेट में चला जाता है, जो पॉटी से बाहर निकल जाता है। तीसरी रेमेडी जो बहुत काम करती है, ये एक चीज़ है जो मेरी मम्मी हमेशा मतलब आज तक भी करती हैं जब हमें भी खांसी की प्रॉब्लम होती है, वो है देसी घी को थोड़ा सा गर्म करके उसको आप अपने हाथ में ऐसे लेके, ये जो गला है जहाँ पे आपके टॉन्सिल्स बेसिकली होते हैं, बच्चों में आपको टॉन्सिल्स वगैरह पता नहीं चलेंगे, बट आप उनके गले पे ऐसे करके आराम से बिल्कुल मालिश कर सकते हो। और कुछ पॉइंट्स होते हैं हाथ के, एक जैसे ये पॉइंट होता है और यहाँ पे एल्बो के पास पॉइंट होता है। इन पॉइंट्स पे आप जब अच्छी तरह से मसाज करते हो तो जो जितनी भी नर्व्स जो होती हैं वो खांसी करने की वजह से फूल गई होती हैं, उन्हें काफ़ी आराम मिलता है और इससे बच्चे को बहुत ही ज़्यादा फर्क पड़ता है। चौथी रेमेडी जिसके बारे में हम सालों से सुनते आए हैं और पर्सनली ये हमारी फेवरेट रेमेडी है कबीर के लिए भी, वो है सरसों के तेल से मसाज। उस सरसों के तेल में आप थोड़ा सा लहसुन और थोड़ा सा अजवाइन मिला के उस ऑयल को बना लो और उस ऑयल से आप बेबी के जो चेस्ट है, बेबी की बैक, पैरों के नीचे और हाथ पे मसाज करो। हाथ का थोड़ा सा ध्यान रखो, अगर आपको लगे आपका बच्चा थोड़ा बड़ा है और वो हाथ मुंह में डाल लेगा या आँख पे लगा लेगा तो आप हाथ छोड़ दो, बट बाकी एरियाज़ में मसाज करो। वो मसाज करके उसको कवर कर दो, उससे बच्चे को बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। कवर करने के बाद कम से कम 1 घंटा थोड़ा ध्यान दो कि बच्चा एसी में ना रहे या डायरेक्ट हवा के नीचे ना रहे, ताकि उसकी बॉडी में गर्मी आए। वो गर्मी क्या करेगी, जो बॉडी में जितना भी म्यूकस वगैरह बन रहा है जिसकी वजह से बारी बारी खांसी हो रही है, उसको पिघला देगी। और उस 1 घंटे के बाद आप बच्चे को आराम से एक मतलब वार्म वाटर, जिसे बोलते हैं गुनगुने पानी का बाथ दे दो तो बच्चे को अच्छा फील होगा। अगली रेमेडी है होम मेड सिरप। ये आप में से काफ़ी लोग फॉलो भी करते होंगे। कुछ भी नहीं करना है, तुलसी के पत्ते लेके थोड़ा सा तुलसी के पत्तों का जूस निकाल लो, थोड़ा सा अदरक का जूस निकाल लो और थोड़ा सा शहद ले लो। ये रेमेडी जो है ये 1 साल से ऊपर के बच्चों के लिए है, क्योंकि 1 साल से कम के बच्चों को आप शहद नहीं दे सकते। तो तुलसी का जूस, अदरक का जूस और शहद को मिक्स कर लो। ये मिक्स करके आप बना के रख सकते हो और सुबह एक बार अपने बच्चे को थोड़ा सा ½ टीस्पून जो है दे दो और रात को सोने से पहले दे दो। तो ये एक नेचुरल होममेड सिरप ही बोला जाता है इसको, जो गले को एकदम से जाके आराम देता है और खांसी को भी ठीक करता है, क्योंकि तुलसी की भी प्रॉपर्टीज़ हम सब जानते हैं, अदरक की प्रॉपर्टीज़ हम जानते हैं और शहद हम जानते हैं कि कितना नेचुरल सोर थ्रोट रिलीवर वैसे भी है। अगली रेमेडी जो है वो है कि बच्चे का जो सिर है वो ऊपर की तरफ रखो, स्पेशली सोते हुए। होता क्या है कि अगर आप बच्चे को फ्लैट सरफेस पे सुलाते हो तो जितना भी उसका म्यूकस नाक में जम रहा होता है वो जब गले में आता है तो वो इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से बच्चा बारी बारी खांसी करता है, क्योंकि उसका म्यूकस इकट्ठा हो रहा है। तो उससे अच्छा है कि बच्चे के हेड को थोड़ा सा ऊपर कर दो, थोड़ा पिल्लो रख दो, स्पेशली इस टाइम पे जब उसको खांसी की प्रॉब्लम हुई हुई है। वो करने से म्यूकस जो है वो आसानी से नीचे चला जाएगा और इकट्ठा नहीं होगा, जिससे बच्चे को ज़्यादा खांसी नहीं होगी। अगली रेमेडी है मॉइस्ट एयर, यानी हवा में थोड़ी नमी लेके आना। ये स्पेशली उस केस में होता है जहाँ पे बच्चे को सूखी खांसी है, गीली खांसी नहीं, एकदम सूखी खांसी है। और वो इसलिए होता है कि जो गला होता है वो काफ़ी सूख जाता है, ड्राई हो जाता है, तो गले को आपको थोड़ी नमी देने की ज़रूरत होती है। हमने बहुत सारी चीज़ों की बात करी जो गले को आराम दे सकती है, बट उसके अलावा नमी देने के लिए आप क्या कर सकते हो, थोड़ी अपनी खिड़कियाँ वगैरह रूम की जो है वो खोल दो, बाहर की हवा आने दो, बच्चे को थोड़ा बाहर लेके चले जाओ, फ्रेश एयर उसको लेने दो, तो उस सब से भी बच्चे को काफ़ी आराम मिलेगा। एनवायरनमेंट चेंज करने से जो बच्चे की सूखी खांसी है उसको काफ़ी मदद मिलती है। अगली रेमेडी जो मेरी एक और फेवरेट रेमेडी है वो है हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध मतलब मैं नहीं सोच सकती हूँ कि किसी ने नहीं सुना है इस रेमेडी के बारे में। हल्दी वाला दूध आप 6 महीने से भी बच्चों को देना शुरू कर सकते हो, सिर्फ तब जब बच्चे को ऐसी कोई प्रॉब्लम है। इसको एक हैबिट नहीं बनाना, और बिल्कुल एकदम पिंच हल्दी, अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है 6 से 12 महीने के बीच में, तो
पिंच हल्दी डालनी है, और 12 महीने से ऊपर है तो थोड़ा सा आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हो, बट गर्मियों के टाइम में इसको ज़्यादा नहीं देना है। हल्दी वाला दूध देने का बेस्ट तरीका है कि बच्चे के सोने से पहले उसको हल्दी वाला दूध दे दो, तो रात के टाइम में जो दूध है वो अपना काम भी कर देगा इन्फेक्शन को फाइट करने के लिए। ज़्यादा नहीं देना है, गर्मियों का टाइम है तो दिन में सिर्फ एक बार दो, और अगर लग रहा है कि बच्चे को ज़्यादा गर्मी हो रही है उसकी वजह से तो 2 या 3 दिन में उसको एक बार दो, उससे उसको काफ़ी आराम मिल जाएगा। अगली रेमेडी जो देना भी काफ़ी आसान है और बच्चों को भी काफ़ी अच्छा लगता है वो है गुड़। 8 महीने से ऊपर के बच्चे को आप थोड़ा गुड़ दिन में दे सकते हो। गुड़ में बहुत आयरन भी होता है और गुड़ भी गले को जाके काफ़ी सूद करता है, स्पेशली अगर बच्चे को खांसी की प्रॉब्लम स्मोक या पोल्यूशन की वजह से हो रही है तो गुड़ क्या करता है, जाके पूरे रेस्पिरेटरी ट्रैक को क्लीन कर देता है। ऑर्गेनिक गुड़ ही हमेशा लेना ताकि वो ज़्यादा हेल्पफुल रह सके, और थोड़ा सा गुड़ जो है जो भी आप बच्चे को खाना खिलाते हो उसके बाद दे दो, बच्चा भी इंजॉय करेगा। या फिर अगर खाना नहीं भी खा रहा है तो जनरल भी आप जो है बच्चे को गुड़ खिला सकते हो। अगली रेमेडी जो मैं बताना चाहूँगी वो ये है कि खिचड़ी, बच्चे को इस टाइम पे खिचड़ी दो। खिचड़ी लाइट होती है, खाना भी बहुत ईजी होता है। पेरेंट्स काफ़ी देखते हैं कि इस टाइम पे बच्चे की भूख बिल्कुल चली जाती है, बच्चा कुछ नहीं खाना चाहता। बच्चा इसलिए नहीं खाना चाहता है क्योंकि खाते हुए उसके गले में दर्द हो रही होती है, उसको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा होता है। तो जितना भी लिक्विडी फॉर्म की आप चीज़ें बच्चे को दोगे उतना बच्चे को अच्छा लगेगा। और मेरी आखिरी रेमेडी है भिंडी का सूप। तो आप ये रेसिपी जो इसकी है आप वो यूट्यूब पे देख सकते हो। भिंडी का सूप बनाना बहुत आसान है और भिंडी में बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जो स्पेशली खांसी को ठीक करता है, अपार्ट फ्रॉम बहुत सारी और डिसीजेस। तो भिंडी का सूप बनाने से आपके बच्चे को काफ़ी आराम मिलेगा। भिंडी का सूप आप 8 महीने से ऊपर के बच्चे को दे सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और ये काफ़ी ज़्यादा आपकी मदद करेगी। तो इसके साथ हम आ गए हैं रेमेडीज़ के एंड पे। अब मैं आपके साथ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। अभी जब वेदर चेंज हो रहा था, विंटर से समर ट्रांजिशन हो रहा था, तो हमने देखा कि कबीर को भी थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो रहा है। सडनली उसको छींकें आनी शुरू हो गई थी क्योंकि एकदम से यहाँ गर्मी पड़ गई है, उसको छींकें आनी शुरू हो गई थी। उसके हाथ पैर भी थोड़े ठंडे हो रहे थे और थोड़ा सा हमें फील होता था कि उसका जो नोज़ है वो भी ब्लॉक हो रहा है, थोड़ी थोड़ी उसको खांसी हो रही है। तो हमने क्या किया कि बेस्ट तरीका जो किसी भी सिचुएशन को हैंडल करने का है वो है कि आप थोड़ा प्रोएक्टिव हो जाओ रिएक्टिव होने से। यानी जैसे ही आप सेंस करो कि बच्चे के साथ कुछ हो रहा है, आप इमीडिएटली रेमेडीज़ जो है होम रेमेडीज स्टार्ट कर दो। होम रेमेडीज से एक प्रॉब्लम को ठीक करने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, इसीलिए होम रेमेडीज़ थोड़ा टाइम ज़्यादा लेती हैं वर्सेस एंटीबायोटिक्स या कोई मेडिसिन। तो बेस्ट रहता है कि जैसे थोड़ा भी सेंस करो आप इमीडिएटली स्टार्ट कर दो। हमने इमीडिएटली अपना ऑयल रिप्लेस किया। हम वैसे उसे कोकोनट ऑयल से मसाज कर रहे थे, हमने उसको चेंज करके जो मस्टर्ड ऑयल मैंने आपको बताया, इस पे हमने मस्टर्ड ऑयल कैसे बनाते हैं उस पर हमने एक वीडियो भी किया हुआ है। तो हमने वो मस्टर्ड ऑयल से उसको मसाज करना शुरू किया, उसको वार्म वाटर बाथ देना शुरू किया, उसको हल्दी वाला दूध देना शुरू किया। जो मैंने आपको अदरक शहद तुलसी का सिरप बताया, हमने दिन में उसको 2 बार वो देना शुरू किया क्योंकि अब वो 14 महीने का है तो उसको शहद दे सकते हैं। तो इन 3-4 रेमेडीज से ही उसमें 2 से 3 दिन में बिल्कुल मतलब फ़र्क हमें दिखा और वो बिल्कुल ठीक हो गया, ना उसमें कोई इन्फेक्शन रहा और जो थोड़ा बहुत हमें दिख रहा था वो बढ़ा भी नहीं। तो मैं अपने एक्सपीरियंस में आपको ये ज़रूर बोलूँगी कि एज अ पेरेंट आप अपने बच्चे को फील कर सकते हो, सेंस कर सकते हो कि वो कैसा फील कर रहा है। तो इमीडिएटली जैसे ही आपको लगे आप स्टार्ट करो, और अगर 7 दिन में फ़र्क नहीं पड़े तो आपको डॉक्टर के पास जाना ही है, अपार्ट फ्रॉम दी अदर सिनेरियोज जो मैंने आपके साथ शेयर किए। हमने एक अलग वीडियो उन रेमेडीज़ पे भी किया है जो सर्दी के टाइम पे बच्चों को काफ़ी हेल्प कर सकती हैं, तो आप चाहो तो आप वो वीडियो भी जाके देख सकते हो। और आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। सबसे अच्छा तरीका है कि बच्चे को इन सब इन्फेक्शन से दूर रखना, उसकी वैक्सीनेशंस को टाइम पे लगाओ और इंश्योर करो कि आप उसे जब भी बाहर से लाओ आप उसके हाथ ज़रूर धुलवाओ। कोई भी अगर बीमार है तो वो बच्चे के कांटेक्ट में नहीं आए। बच्चा अगर बाहर जा रहा है और किसी ऐसे के कांटेक्ट में आ रहा है जो ऑलरेडी बीमार है तो प्लीज़ आप बोलो ताकि बच्चे उनके कांटेक्ट में नहीं आए। ये दूसरों के लिए भी अच्छा है और आपके बच्चे के लिए भी अच्छा है। तो अगर आप ये सब चीज़ें करोगे तो बच्चे को आप इन सब प्रॉब्लम से दूर रखोगे। उसको इम्यूनिटी बूस्टिंग फूड्स दो, इंश्योर करो कि उसकी डेली डाइट में ऐसी चीज़ें हों जो उसकी बॉडी की नेचुरल शक्ति इन्फेक्शंस को फाइट करने की उसको स्ट्रॉन्ग करे, ताकि आपको एंटीबायोटिक्स तक ना जाना पड़े। लाइक ज़रूर करना, कमेंट ज़रूर करना, शेयर डेफिनेटली करना। इनमें से काफ़ी रेमेडीज़ बड़ों पे भी अप्लाई करती हैं, तो जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, फैमिली है, सबके साथ शेयर करना। एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग मॉम कॉम इंडिया।